a nigga turn him to a stunner. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Hey, my good in her. Hey, I find a spot, then I post up. Bitches wanna know if I'm single, tell her yes up. And I see you dance on the gram, tell her shake some. I ain't even gon' lie, I'ma eat the choncha. And I like it when she got the toes out. Get your bikes down like the clothes out. Got a new bitch, take a new route. She a rock star, that's no. मैं थोड़ी क्लिपिंग बना रहा हूँ। अब मैं समझा पप्पू मामा है। आफ्ताब भाई, आमिर किधर है? आमिर
आपकी मामा? अच्छा आपकी मामा, हाँ हाँ। और कैसी तबीयत है आप लोगों की? सेट है? थैंक यू। जी हाँ जी हाँ जी। अस्सलाम वालेकुम रहमत बाजी, सॉरी सॉरी सॉरी। अम्मा पता है क्या, मतलब कब आए ना आए, थोड़ी यादगार है, सारे देख लेंगे। वैसे मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है, एंजॉय कर रहे हैं जी। आ रही है वीडियो उनकी, ज़बरदस्त। हाँ जी हाँ जी। ये पूरी इंस्टाग्राम की स्टोरी बन जाएगी ना, ऐसा ही है ना? इंस्टाग्राम यूज़ करती हो ना? खाली है। रहमत बाजी कोई स्पेशल बिरयानी बनवा के लाए हो आप? अरे वो मेरा मैं अच्छा अच्छा, मेरे को लग रहा है। ले लो। नहीं खाओ खाओ। हेरा बेटा, थैंक यू। यार कोई नहीं जा रहा। ऐसे बस कह रही है, इसका काम है। कौन जाएगा?
थैंक यू। बातें बातें करो, ये वीडियो बन रही है। हाँ वीडियो बन रही है। अच्छा आप ये, अच्छा बात सुने, ये आपने ड्रेस कहाँ से लिया बताएं कुछ। वो ना जमा क्लास। अच्छा जमा क्लास है। ये गजरा कहाँ से लिया? ये हमने ले लाया। वेरी गुड। ये देखिए ना याद है। अभी बाबाजी ऑन है, अभी बाबाजी ऑन है। ऑन किए। अच्छा फरियंटी को तो बुला। इसको नहीं बनवाई नहीं। आ जाए पीछे आ जाए।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। ए तुम भी हंस ले, ऐसा करो बिलाल। चाची मेहमान खुसूसी हैं, देख ही नहीं रही हैं। थैंक यू। जी जी बैठ जाइए।